Hello everyone, welcome to our YouTube channel Achievers of Science and Commerce. Myself Sarthak Dhawan and I am going to teach you accountancy of class plus 2. Okay, in our previous lecture we have completed the chapter that is known as accounting ratios or ratio analysis. Today we are going to start the most important chapter of our syllabus, that is we are going to start the partnership accounts, right? So goodwill is a part of goodwill. The chapter which we have done earlier, that is valuation of goodwill, was a part of the partnership too. So today we are going to start partnership in sequence wise. So today we are going to start partnership 1, fundamentals of partnership account. आज हम सीखेंगे partnership होता क्या है, partnership में need क्या होती है partnership की, और partnership के कौन कौन से अकाउंट्स होते हैं. आज हम इसका ओवरव्यू लेंगे, इंट्रोडक्शन करेंगे, इंट्रोडक्शन क्लास. सो लेट अस स्टार्ट विद लेक्चर. ओके, सो पार्टनरशिप क्या होती है? पार्टनरशिप होती है जब व्हेन टू और मोर पर्संस जॉइन देयर हैंड्स टुगेदर टू स्टार्ट अ न्यू बिजनेस, राइट, एज पर द टर्म्स एंड कंडीशंस प्री डिसाइडेड अर्लियर. ओके, सो वी कैन से दैट बाय द टर्म पार्टनरशिप B means when two or more two persons joins their hands together contributing money in common stock to do various activities in order to earn profits and get themselves registered under the Partnership Act 1932. So it's the meaning of partnership. So by the term partnership we means when two or more persons, like two or more than two persons, joins their hands together contributing money in common stock to do various activities in order to earn profits and get themselves registered under the Partnership Act 1932. It means पार्टनरशिप क्या होती है, जब दो से ज्यादा इंसान मिलकर कंट्रीब्यूट करते हैं मनी, कॉमन स्टॉक मीन टू से एक कंट्रीब्यूट करते हैं एज पर देयर शेयर्स, राइट, टू अर्न द मेन मोटिव इज टू अर्न प्रॉफिट्स बाय वेरियस एक्टिविटीज एंड गेट देमसेल्फ्स रजिस्टर्ड अंडर द इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932. ओके, प्लीज राइट डाउन इन द कॉपी.
हम फीचर्स करते हैं अभी, फीचर्स ऑफ पार्टनरशिप। फीचर्स ऑफ पार्टनरशिप में देयर मस्ट बी एटलीस्ट टू पार्टनर्स। सेकेंड इज मैक्सिमम देयर कैन बी 50। थर्ड वन इज द पार्टनर्स एग्रीज टू शेयर प्रॉफिट और लॉसेस इन एग्रीड रेशियो। The partners works as per agreement made between them. The partners work as per agreement made between them. That agreement is known as, that is partnership deed. इसमें एक स्टार मार्क दे दो, हम डिस्कस करेंगे पार्टनरशिप डीड क्या होती है। इतना अभी तक समझ लो, इट इज एन एग्रीमेंट मेड बिटवीन द पार्टनर्स, राइट। फिफ्थ वन इज द एग्रीमेंट can be in oral or written form. And the version of the written agreement is known as partnership deed, right? So written is preferred over oral agreement. So write down the features of the partnership. One more, there is an important feature, that is unlimited liability. In a partnership form of business, the partners always having the unlimited liability. Unlimited liability means their personal assets will take into consideration while paying off its debts, right? So it is a, we can say, disadvantage of the partnership from or form of business, that is the partners always have the unlimited liability. Okay, so these are some of the important features of Indian of partnership form of business, right? So, अब बात करते हैं हम पार्टनरशिप डीड क्या होती है।
जैसे हमने बोला था पार्टनरशिप डीड होती है, एग्रीमेंट दो तरीके के होते हैं, ओरल और रिटन, और रिटन फॉर्म को हम कहते हैं पार्टनरशिप डीड। और पार्टनरशिप डीड होती क्या है, पार्टनरशिप डीड में होता क्या है, सारी टर्म्स एंड कंडीशंस लिखी होती हैं पार्टनरशिप की, इंक्लूड्स टर्म्स एंड कंडीशंस। राइट, ऑन द बेसिस ऑफ पार्टनरशिप डीड द पार्टनर्स आर ऑब्लाइज्ड टू एक्ट। राइट, सो हम कंटेंट्स कैसे होंगे पार्टनरशिप डीड के, जो कंटेंट्स होते हैं वो फॉर ऐसे होंगे, पहला डेट ऑफ एग्रीमेंट होगा, नेम ऑफ फर्म, नेम एंड एड्रेस ऑफ पार्टनर, ड्यूरेशन ऑफ पार्टनरशिप, वी कैन से फर्स्टली नेचर ऑफ बिजनेस एंड लोकेशन। ड्यूरेशन ऑफ पार्टनरशिप, ड्रॉइंग्स बाय पार्टनर, सो ऑन। कंटेंट्स की कोई लिमिट नहीं है, हम अपने अकॉर्डिंगली कुछ भी टर्म्स एंड कंडीशंस डाल सकते हैं। सो बेसिक बेसिक जो कंटेंट्स होते हैं, पहली बात तो डेट ऑफ एग्रीमेंट होती है, नेम ऑफ फर्म होता है, नेम एंड एड्रेस ऑफ पार्टनर्स होते हैं, नेचर होता है, ड्यूरेशन होती है, ड्रॉइंग्स बाय पार्टनर्स होता है, और जो भी हमारा ऑपरेशन ऑफ बैंक बैंक अकाउंट ऑफ द फर्म या नेम ऑफ द पार्टनर, हु विल ऑपरेट बैंक अकाउंट, मेन टू से ऑथराइज सिग्नेटरी का बताया होता है कि कौन ऑथराइज सिग्नेटरी रहेगा हमारी पार्टनरशिप फर्म का। ठीक है जी, अब इसके कुछ आपकी बुक बुक में 20 कंटेंट्स दिए होंगे, बट डजंट मीन कि इसके 20 कंटेंट्स ही होते हैं, ये कंटेंट्स बढ़ते जाते हैं, बट ये 20 आर द कॉमन कंटेंट्स विच एवरी पार्टनरशिप डीड मस्ट हैव। राइट, सो इफ इन द क्वेश्चन, if in the paper you will get a question, write a note about partnership deed and the contents of partnership deed, and this is an important question as per the examination point of view, write down the contents of partnership deed। तो contents में सबसे पहले हम start करते हैं, जैसे हम अगर आप ये सोचो कि जैसे हम partnership firm बनाने लगे हैं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, date, name of the firm करेंगे, date agreement करेंगे, right? नेम एड्रेस ऑफ पार्टनर्स करेंगे, ड्राइंग्स बताएंगे उसकी क्या है, ठीक है, ड्यूरेशन बताएंगे कब तक हमारी पार्टनरशिप वैलिड है रहेगी, और हमारा कौन ऑथराइज सिग्नेटरी रहेगा, और एंड सो ऑन, ऐसे करके 20 कंटेंट्स आपको अपनी कॉपी में बुक में मिल जाएंगे। सो प्लीज समझ लो। अब इसके बाद हम करेंगे, अगर हमारे पार्टनरशिप डीड नहीं बनी तो क्या होगा, मीन टू से हमारा अगर ऑरल एग्रीमेंट हुआ है तो हम क्या एज्यूम करेंगे कि हम हमारी पार्टनरशिप किस बेसिस पे चलेगी, वो है कि हमें अगर ऑरल हमारा एग्रीमेंट हुआ, रिटन एग्रीमेंट नहीं हुआ, बट फिर भी हमें वो टर्म्स एंड कंडीशंस अपनानी पड़ेंगी। अब ऑरल एग्रीमेंट हम यहां कह सकते हैं रूल्स इन द एब्सेंस ऑफ पार्टनरशिप डीड। बुक में आपको ना पॉइंट्स में दिए होंगे, तो आपको मैं थोड़ा इजी लैंग्वेज में कराऊंगा कि कौन कौन से रूल्स होते हैं। एब्सेंस ऑफ पार्टनरशिप डीड,
सो देर आर बेसिक फाइव रूल्स राइट, एंड मैं आपको पॉइंट्स में कराऊंगा कि ताकि आपको इजीली लैंग्वेज में कंसेप्ट समझ आ जाए, बट आप एग्जाम में हेडिंग्स डाल के उसकी आगे एक्सप्लेनेशन कर सकते हो अपनी बुक को रेफर करके. सो मैं आपको बेस बेस पॉइंट बताता हूं. पहला पॉइंट है नो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल. इज गिवन टू पार्टनर्स. इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा पार्टनर को. अगर हमारा डीड होता तो हम बताते कि 12% मिलना है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, या कितने परसेंट 6% मिलेगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एंड सो ऑन. अगर हमें एब्सेंस है पार्टनरशिप डीड में, ठीक है, हमारे पास पार्टनरशिप डीड नहीं बनी हुई, तो हम अज्यूम करेंगे कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा कोई भी पार्टनर को. एंड अगर उसको कोई फायदा नहीं मिलेगा तो उसको कोई नुकसान भी नहीं होगा. नो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स. Is charged from partners. तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी हम चार्ज नहीं करेंगे. Entitled partners are entitled to receive इंटरेस्ट ऑन लोन एट द रेट 6% पर एनम इवन इफ देयर इज नो डील. इवन इफ देयर इज नो डील इंटरेस्ट ऑन लोन पार्टनर्स को मिलेगा ही मिलेगा 6%. अगर किसी पार्टनर ने लोन दिया है फर्म को तो उसको 6% मिलेगा इंटरेस्ट ऑन लोन, चाहे वो डीड ना हो, हमारे पास डीड ना हो, उसको इंटरेस्ट मिलेगा. फोर्थ वन इज नो पार्टनर शैल रिसीव एनी बोनस कमीशन सैलरी फ्रॉम द फर्म अगेंस्ट द वर्क डन बाय हिम. नो पार्टनर शैल रिसीव any bonus commission salary from the firm against the work done by him. ठीक है जी, किसी भी पार्टनर को बोनस कमीशन सैलरी नहीं मिलेगी उसका काम के ऊपर, राइट, फर्म से. ऑल द पार्टनर शैल शेयर प्रॉफिट एंड लॉसेस इन इक्वल रेशियो. ऑल द पार्टनर्स शैल शेयर प्रॉफिट एंड लॉस in equal ratio. ठीक है, सभी पार्टनर्स जो प्रॉफिट एंड लॉसेस होंगे फर्म के वो इक्वल रेशियो में शेयर करेंगे. सो ये हमारे पांच ही ऐसे रूल्स हैं जो पार्टनरशिप डीड की एब्सेंस में फॉलो होंगे. ठीक है जी, प्लीज राइट डाउन इन योर कॉपी. हमारे अब रूल्स हो गए, मीन टू से हमारा थ्योरी पोर्शन अब कवर्ड है. ठीक है जी, अब हम प्रैक्टिकली एंटर होने जा रहे हैं पार्टनरशिप अकाउंट्स में.
कि कौन कौन से अकाउंट्स बनते हैं पार्टनरशिप में। जो कैपिटल अकाउंट्स, एक तो कैपिटल अकाउंट्स बनते हैं, ठीक है, कैपिटल अकाउंट्स ऑफ पार्टनर्स, पार्टनर्स लोग अपना अपना कैपिटल अकाउंट बनाते हैं, ठीक है। और ये जो कैपिटल अकाउंट है ना, ये दो तरह के होते हैं, एक होता है फिक्स्ड कैपिटल, दो मेथड होते हैं इसके, फिक्स्ड कैपिटल मेथड एंड सेकंड वन इज फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड, राइट। एक फिक्स्ड है, एक फ्लक्चुएटिंग है, ठीक है। फिक्स्ड मेथड में दो अकाउंट्स बनते हैं, दैट इज कैपिटल अकाउंट एंड करंट अकाउंट, पर इसमें फ्लक्चुएटिंग में बनता है एक ही, कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ ऑफ इट, दैट इज पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनता है। मोस्ट पॉपुलर मेथड इज फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड, ठीक है जी। दोनों मेथड्स के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं, हम डिटेल में करेंगे। अब फिक्स कैपिटल मेथड है, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड है, ठीक है। फिर हम डिफरेंसेस करते हैं अभी फिक्स और फ्लक्चुएटिंग के। पहले हम इसका परफॉर्मा याद करते हैं कि क्या क्या फिक्स में कैपिटल अकाउंट में आती हैं चीजें और क्या करंट अकाउंट में आती है। जो पार्टनर्स फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट है ना, मतलब फिक्स्ड कैपिटल मेथड में, अब इसमें पार्टनर्स आता है, एक एक बनता है फिक्स मेथड है ना ये, और ये फ्लक्चुएटिंग है। हम पहले इसके डिफरेंसेस कर लेते हैं, फिर हमें समझने में आसानी होगी इसके परफॉर्मेंस को कि दोनों में फर्क क्या है। फर्स्ट, टू अकाउंट्स आर मेंटेन, दैट इज कैपिटल अकाउंट एंड करंट अकाउंट। ओनली वन अकाउंट, नेमली कैपिटल अकाउंट, इज प्रिपेयर्ड। कैपिटल अकाउंट विल जनरली हैव क्रेडिट बैलेंस, कैपिटल अकाउंट मे हैव डेबिट और क्रेडिट बैलेंस। ठीक है, मैं है
क्रेडिट और डेबिट बैलेंस, ये फर्स्ट, ये सेकंड। अब थर्ड वन इज द बैलेंस इज द कैपिटल अकाउंट रिमेन्स द सेम ईयर आफ्टर ईयर। Unless addition or withdrawal of capital, there is addition or withdrawal of capital. इसमें है fluctuations होंगी, द बैलेंस इन कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएट्स फ्रीक्वेंटली फ्रॉम ईयर टू ईयर। ठीक है जी, ये तीन पॉइंट्स वाले नोट कर लो। एक लास्ट पॉइंट रहता है, ये हमारा थ्योरी पर्पस के लिए इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन दिस चैप्टर, डिफरेंसेस बिटवीन फिक्स्ड कैपिटल मेथड एंड फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। ठीक है जी, सो बेसिक हमारा पहला डिफरेंस था, टू अकाउंट से मेंटेन, दैट इज कैपिटल अकाउंट एंड करंट अकाउंट, दो अकाउंट मेंटेन होते हैं, इसमें एक अकाउंट मेंटेन होता है, दैट इज कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट विल जनरली हैव क्रेडिट बैलेंस, हमेशा तकरीबन मोस्ट केसेस में इसका जो बैलेंस आता है वो क्रेडिट बैलेंस होता है। कैपिटल अकाउंट में है डेबिट और क्रेडिट बैलेंस, जो बैलेंस बचता है वो डेबिट और क्रेडिट हो सकता है। इसमें क्या सबसे मेन फर्क है कि द बैलेंस इन द कैपिटल अकाउंट रिमेन्स द सेम, मीन टू से हम आगे जब हम मेथड करेंगे उसमें देखेंगे कि फिक्स्ड कैपिटल मेथड के अंदर जो कैपिटल अकाउंट मेंटेन होता है उसमें दो आइटम्स ही आती हैं, एक तो बैलेंस ब्रॉट डाउन होता है और या एडिशन आती है बीच में कैपिटल की, या विड्रॉल ऑफ कैपिटल आता है, बाकी सारी एडजस्टमेंट्स हमारी करंट अकाउंट में आती है। तो इसके लिए अगर हम जब तब तक बैलेंस हमेशा हर साल सेम रहेगा जब तक कोई एडिशन और विड्रॉल नहीं होगा। ठीक है जी, इसका कंसेप्ट मेरे को लगता है आपको पता लग गया है, क्यों है, क्योंकि अगर हमारी ना एडिशन की एंट्री बची ना विड्रॉल की एंट्री बची तो फिर हमारा कैपिटल अकाउंट का जो बैलेंस है वो ईयर आफ्टर ईयर हमारा सेम रहेगा। अब इसके बाद द बैलेंस इन कैपिटल अकाउंट फ्लक्चुएट्स फ्रीक्वेंटली फ्रॉम ईयर टू ईयर, इसका जो बैलेंस है ये फ्लक्चुएशंस होंगी साल बाय साल, क्योंकि इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ कैपिटल अकाउंट एंड करंट अकाउंट, सारी ट्रांजेक्शन और भी एंट्रीज होती हैं जिस कैपिटल अकाउंट में आती हैं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल राइट ऐसे फॉर एग्जांपल, तो इस वजह से इसकी फ्लक्चुएट होगी। अब लास्ट डिफरेंस एक और है, अंडर दिस मेथड all adjustment entries relating to sharing of profit or loss इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ड्रॉइंग्स इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स आर मेड इन करंट अकाउंट। अब इसमें क्या है, ये जो सेम है आर मेड इन कैपिटल अकाउंट,
है जी, ये मैंने बता ही दिया था। और इसी रीजन की वजह से जो फिक्स्ड कैपिटल मेथड में कैपिटल अकाउंट बनता है उसका ईयर आफ्टर ईयर हमारा सेम बैलेंस आता है जब तक कि हमारा विड्रॉल और एडिशन और इन कैपिटल ना हो, ठीक है। बाकी क्योंकि उसकी सारी जो एंट्रीज हैं वो करंट अकाउंट में जाती हैं, बट इसमें फ्लक्चुएट हमेशा होगा क्योंकि सारी एंट्रीज कहाँ जाती हैं, कैपिटल अकाउंट में, क्योंकि एक ही अकाउंट हमारा बिल्ड होता है। दीज आर द डिफरेंसेस बिटवीन फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड एंड फिक्स्ड कैपिटल मेथड। अब हम परफॉर्मा देखते हैं फिक्स कैपिटल मेथड में कैसा होता है। पहला बनता है कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट में बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, जैसे हमें पता है ये क्रेडिट साइड ये डेबिट साइड, ठीक है जी। बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन में अमाउंट आ गया। अब अगर हमारी एडिशन हुई है, हमने कुछ एडिशनल डाला है, तो इसमें आएगा बाय कैश या बैंक, अगर हमने बैंक के थ्रू तो, या बाय कैश बैंक करके हमारी एडिशनल कैपिटल होगी। तो यहां आ जाएगी, ठीक है। अब इसमें हमारा बचेगा, अगर हमने कुछ विड्रॉ करा दी अपनी कैपिटल टू कैश बैंक अकाउंट, तो हमारा यहां ये उसको कहते हैं हम विड्रॉल ऑफ कैपिटल, तो यहां आ जाएगा, ठीक। अब जो बैलेंस बचेगा, बैलेंस टू बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है। हमारा ये जनरली ये जो डेबिट बैलेंस होगा ये हमारा नीचे करंट अकाउंट में कैरी फॉरवर्ड। अब इसमें कैपिटल अकाउंट जब हम करेंगे, कैपिटल अकाउंट के यही है, इसमें बस दो एंट्री बचती है, एक तो एडिशनल कैपिटल की, एक विड्रॉल कैपिटल की, विड्रॉ ऑफ कैपिटल। बाकी हम सारा कुछ सारी ट्रीटमेंट्स कहां करेंगे, करंट अकाउंट में। हमारा वो सेपरेट हो गया, वो जो उसका बैलेंस आया वो सेपरेट, दैट इज कैपिटल अकाउंट का बैलेंस। हम करंट अकाउंट जब बनाएंगे पार्टनर्स का, क्योंकि वो जो कैपिटल अकाउंट का बैलेंस है वो तो सीधा बैलेंस शीट में जाएगा ना, कैपिटल पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट में, और करंट अकाउंट अलग से शो करते हैं हम बैलेंस शीट में। तो ये करंट अकाउंट का जो परफॉर्मा और जो एंट्रीज जो होती हैं वो हैं, एक तो क्रेडिट साइड अमाउंट। आप एक चीज ध्यान रखना कि मैं क्लास में सिर्फ आपको मेथड ऑफ परफॉर्मा, बट आपने एग्जाम में प्रॉपर वे से सम करना है सारा पर्टिकुलर अमाउंट, क्योंकि इसके भी नंबर्स कटते हैं और इसके नंबर होते हैं। अगर आपके एंट्रीज भी गलत है तो स्टेप मार्किंग होगी, आपने जितना ठीक किया होगा आपको उतने नंबर्स मिलेंगे बोर्ड में, ठीक है। आप परफॉर्मा नीट एंड क्लीन ड्रॉ कीजिए, इसमें क्या एंट्रीज होंगी, जैसे जो पार्टनर्स को फायदा है, जो पार्टनर्स को पार्टनर्स की इनकम होगी ना वो क्रेडिट साइड में आएगी, जैसे कि फॉर एग्जांपल बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, पार्टनर ने कैपिटल लगाई उसको इंटरेस्ट मिला कोई, तो यहाँ पे एंट्री। बाय सैलरी मिली उसको कोई, तो यहाँ पे एंट्री। बाय फीस उसको कोई मिली, तो ये। बाय बोनस, बाय कमीशन, ठीक है जी। अब उसने जो उसको लॉस हुए, जैसे टू ड्रॉइंग्स टू इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, जो उसकी लाइबिलिटीज होंगी और जो इनकी उसकी इनकम्स होंगी वो यहां पे जो लाइबिलिटीज होंगी, उसने कोई ड्रॉइंग करी, उसने इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग पे करना, ठीक है। टू प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन, ये भी एक अकाउंट मेंटेन होता है फॉर अप्रोप्रिएटिंग द प्रॉफिट्स, अगर लॉस है उसमें यहाँ पे आएगा, शेयर ऑफ लॉस आएगा,
अगर प्रॉफिट था उसमें तो यहां पे आएगा प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट, यहां पे आएगा शेयर ऑफ प्रॉफिट, जो भी उसकी उसको इनकम है। आप इतना याद रखो कि जो भी पार्टनर को इनकम मिलती है वो यहां पे आएंगी, जो भी उसको लाइबिलिटीज है वो यहां पे आएंगी। उसका प्रॉफिट है कुछ तो यहां पे, उसका अगर लॉस बनता है प्रॉफिट लॉस एप्रोप्रिएशन में तो हमारी डेबिट साइड में। तो अगर हमारा बैलेंस इधर बचता है तो हम कहते हैं टू बैलेंस कैरी डाउन, और यहां बचता है तो यहां हम कहते हैं बाय बैलेंस कैरी डाउन। ठीक है, ये हमारा करंट फिक्स कैपिटल मेथड में कैपिटल अकाउंट भी हमने कर लिया और करंट अकाउंट भी हमने कर लिया। तो अब हम फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड की तरफ जाते हैं। अब फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में हमारा एक ही अकाउंट बनता है, ठीक है, जिसको हम क्या पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कहते हैं। पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है जी, अब इसमें जो हमने वो एंट्रीज करी थी, हमने दो हिस्सों में डिवाइड करा था, वो सारी एंट्रीज हम एक ही अकाउंट में डालेंगे। जैसे पहले हम बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन करेंगे, यहां आ गया। अब हम अगर कोई एडिशनल डाली है बाय कैश बैंक करके एंट्री डालेंगे बाय एडिशनल का, ठीक है, यहां आ गए। फिर बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, सेम जब हम फिक्स्ड मेथड के दोनों अकाउंट्स को कंबाइन कर देंगे तो हमारा फ्लक्चुएटिंग मेथड बन जाएगा। बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यहां आ गया, बाय सैलरी, बाय कमीशन, या हमने इकट्ठा किया बाय सैलरी कमीशन या बोनस या फीस, यहां आ गई। अब कोई प्रॉफिट का शेयर है, प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट, ये शेयर ऑफ प्रॉफिट यहां आ गया। अब यहां पे कौन सी एंट्रीज थी, तो हमारी टू ड्राइंग्स था, टू ड्राइंग्स था, अब टू इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, टू पी एंड एल एप्रोप्रिएशन, यहाँ पे शेयर ऑफ लॉस आ जाएगा। अब हमारा अगर यहां कोई बैलेंस बचता है तो आएगा टू बैलेंस कैरी डाउन। तो ये हमारा आ गया फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में, ठीक है। सो प्लीज राइट डाउन द एंट्रीज। सो हमने आज करा फिक्स्ड कैपिटल मेथड, ठीक है, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। सो हमने आज स्टार्ट से क्या करा, व्हाट इज पार्टनरशिप, पार्टनरशिप का मीनिंग करा, उसके बाद हमने करा कंटेंट्स ऑफ पार्टनरशिप डीड करा, ठीक है जी। हमने थोड़ा सा डिस्कस करा एडवांटेजेस क्या थे, फीचर्स क्या है पार्टनरशिप फॉर्म ऑफ बिजनेस के, फॉर्म ऑफ बिजनेस के, और हमने फिर आगे जाके हमने करा डिफरेंसेस बिटवीन फिक्स्ड कैपिटल मेथड एंड फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। तो हमने उसके बाद डिटेल से डिस्कस करा फिक्स्ड कैपिटल मेथड में कौन से अकाउंट्स प्रिपेयर्ड होते हैं और फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में कैपिटल अकाउंट कैसा प्रिपेयर होता है और कौन कौन सी एंट्रीज होती है। सो आज हमने ओवरव्यू और इंट्रोडक्शन क्लास ली पार्टनरशिप के ऊपर और हमने एंटर कर लिया है प्रैक्टिकल पोर्शन में। सो हम अपनी फर्दर वीडियो में
डिटेल में प्रैक्टिकल में जाएंगे और अपने आने वाले आगे के अकाउंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे. ओके, टिल देन थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर वीडियो. And if you didn't subscribe the channel, so please subscribe our video, like and share and comment on our video. Thank you so much.